فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزيز ساتھیو اور دینی بھائیو، معزز سامعین، دعات کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی اس مبارک مجلس میں مجھے جس موضوع پر کچھ کہنے کے لیے حکم دیا گیا ہے، اس کی فضیلت اور اس کے محاسن سے متعلق ہے. دین اسلام ہی ایک ایسا مذہب ہے جسے اللہ تبارک و تعالی نے تمام نوع بشریت کی سعادت کے لیے، دین اسلام ہی ایک ایسا مذہب ہے کہ جو صرف بشریت ہی کے لیے نہیں بلکہ اس زمین پر بسنے والی ہر مخلوق کے لیے یہ دین رحمت اور اس کی سعادت کا سبب ہے. اللہ تبارک و تعالی نے بندوں پر یہی احسان فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، آج ہم نے تمہارا دین تمہارے لیے مکمل کر دیا ہے. واتممت علیکم نعمتی، اور تمہارے اوپر ہم نے اپنی نعمت پوری کر دی ہے، یعنی ورضیت لکم الاسلام دینا، اور دین اسلام کو ہم نے تمہارے لیے پسند کیا. اسلام یہ سراپا ایک ایسی نعمت ہے جو اللہ تبارک و تعالی کا خصوصی انعام ہے اس بشریت کے اوپر، جسے قبول کرنا، جسے اختیار کرنا ہر شخص کے اوپر واجب ہے. اللہ تبارک و تعالی سورہ حدید میں اس چیز کی اہمیت بیان فرماتے ہوئے ارشاد فرماتا ہے، بلکہ اعلان ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، اے وہ لوگو جو پہلی شریعتوں پر ایمان لے آئے، یا اے تمام مسلمانوں، آمنوا باللہ ورسولہ، اتقوا اللہ، اللہ کا خوف رو، وآمنوا برسولہ یؤتکم کفلین من رحمتہ، یہ رسول جو دین اسلام لے کر کے آیا ہے اس کے اوپر ایمان لے آؤ تو یؤتکم کفلین من رحمتی، اللہ تبارک و تعالی تمہیں ڈبل اجر و دگنا اجر دے گا. یعنی دین اسلام کے اوپر عمل پیرا ہونا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لائی ہوئی شریعت کے اوپر گامزن رہنا، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ انسان دوہرے اجر کا مستحق ہوا کرتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی چیز کو بخاری شریف کی اس حدیث کے اندر بڑے واضح طور پر فرما دیا ہے. اور میں اپنے مسلمان بھائیوں سے جو اس وقت یہاں پر موجود ہیں یا جو کیسٹ کے ذریعے میری باتوں کو سنیں، انہیں اس طرف خصوصی طور پر میں متوجہ کروں گا کہ اگر مسلمان ہیں تو وہ کسی بھی قسم کی پسماندگی کا احساس نہ کریں،
अगर वो मुसलमान हैं, अगर उसने उन्होंने ला इलाहा इल्लल्लाह और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ रखा है, तो वो अपने तौर पर किसी भी किस्म की एहसास कमतरी के शिकार उन्हें नहीं होना चाहिए। क्यों? इसलिए कि जो चीज उन्होंने कबूल किया है और जिस चीज की दावत वो सारी दुनिया को पेश करते हैं, वो कोई मामूली चीज नहीं है। वो सरापा एक नेमत है जो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से उन्हें इनायत की गई है, जिसकी मिसाल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन अल्फाज में बयान फरमाया कि तुम लोगों की मिसाल, बुखारी शरीफ में यह हदीस हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा के हदीस से मौजूद है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम्हारी मिसाल और तुमसे पहले कौमों की मिसाल इस तरीके से है कि एक शख्स ऐलान करता है, ये अल्लाह तबारक व ताला ऐलान करता है कि जो शख्स अमल करेगा, इस जगह पर काम करेगा, अल्लाह तबारक व ताला उसे इतना अजर अता फरमाएगा। यहूदियों ने इस काम के संभालने का बेड़ा उठाया, लेकिन दोपहर तक जब काम किए तो वो थक गए और कहा कि बाकी दिनों को पूरा करना, मेरे बाकी दिन का पूरा करना है मेरे बस में नहीं है, मैं खुशी से इस काम को छोड़ दे रहा हूं। अल्लाह तबारक व ताला ने उन्हें उतना अजर दिया जितना उन्होंने मेहनत की थी। उसके बाद नसारा बेड़ा उठाते हैं इस काम पूरा करने का, और जब असर का वक्त होता है तो वो भी मजीद आगे बढ़ने से वो अपनी माजरत का इजहार करते हैं कि हमसे अब आगे काम नहीं हो सकता, ये किसी दूसरे को सुपुर्द करें, हमने जो कुछ किया है चलो हमारा अजर भी मुझे नहीं चाहिए। अल्लाह तबारक व ताला ने उसके बाद ये अजर इस उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नवाजा कि तुम लोग असर से लेकर के मगरिब तक काम करो और पूरे दिन का अजर और पूरे दिन की मजदूरी तुम लोग हासिल कर लो। तो यह मिसाल है उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि काम अमल थोड़ा सा है, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला उन्हें बहुत बड़े अजर से नवाज रहा है। अब दूसरे लोग एतराज करते हैं कि हमने तो सुबह से लेकर के दोपहर तक काम किया, हमें थोड़ा सा अजर है। अल्लाह तबारक व ताला फरमाता है, क्या हमने तुम्हारे अजर के अंदर कोई कमी की है? कहा कि नहीं। कहा तुमने जितना किया उतना हमने तुम्हें दे दिया। नसारा एतराज करते हैं तो अल्लाह ताला फरमाता है, क्या हमने तुम्हारी मजदूरी के अंदर कोई कमी की? कहते हैं नहीं। अल्लाह ताला फरमाता है, जब तुम्हें तुम्हारा हक पूरा मिल गया उसके बाद मेरा फजल है और मेरी मर्जी है, मेरी ज्यादती है, मैं जिसको चाहूं वो अता करूं। यह है उम्मत मुहम्मदिया की मिसाल, जिसके एक फर्द और जिसके चंद अफराद यहां पर मौजूद हजरात हैं। इसलिए मैं कहता हूं कि अपने लिए वो लोग किसी भी किस्म के एहसास कमतरी के शिकार ना हो, ख्वाह कितने भी तूफान उनके सामने आए, उन्हें मिटाने के लिए आए, उन्हें तबाह और बर्बाद करने के लिए आए, लेकिन एक मुसलमान की मिसाल उस सख्त चट्टान जैसी हुआ करती है, उस माहिर मल्लाह जैसी हुआ करती है जो समुंदर के अंदर अपने अपने कश्ती को लेकर के चलता है और तूफानों से टकराता हुआ आसानी से अपने कश्ती को बचा करके लेकर चला जाता है, बल्कि यह कहिए कि उसकी जुबान हाल यह कहती रहती है कि उसकी जुबान हाल यह कहती है कि तूफान कर रहा है मेरे आज़म का तवाफ, तूफान कर रहा है मेरे आज़म का तवाफ। दुनिया समझ रही है कि कश्ती भंवर में है, हमारी कश्ती भंवर में नहीं बल्कि हमारे आज़म का इम्तिहान यह तूफान ले रहा है। तो यह एक मुसलमान की मिसाल हुआ करती है कि वो कभी भी एहसास कमतरी के शिकार नहीं होता, वो कभी भी ना उम्मीदी और अल्लाह तबारक व ताला के बयान किए हुए वादे के सिलसिले में बर्दरी का शिकार नहीं हुआ करता। क्यों? इसलिए कि अल्लाह तबारक व ताला ने उसे इस दुनिया की इमारत के लिए, दुनिया की क़यादत के लिए अल्लाह तबारक व ताला ने उसका इंतखाब किया है। तो मैं अर्ज कर रहा था कि इस्लाम की अहमियत इतना हैये से बहुत बड़ी है। अब दो लफ्जों के अंदर हम आपके सामने ये बात रखते हैं कि इस्लाम के माना क्या होता है, और अगर इस माने के ऊपर आपने गौर कर लिया तो दुनिया के बहुत से एतराजात आपके सामने बिल्कुल हल हो जाएंगे। देखिए, इस्लाम मुश्तक है किस चीज से? सिल्म से। सिल्म के माने अरबी जुबान में किस चीज के होते हैं? अमन के, सलामती के, तस्लीम के और इत्तबा और पैरवी के।
सिल्म का तर्जमा हम किसी एक लफ्ज से नहीं कर सकते हैं। मालूम यह हुआ कि एक मुसलमान जो होता है दुनिया के अंदर दहशतगर्द नहीं बल्कि अमन और सलामती का पैगंबर हुआ करता है। एक मुसलमान जो होता है दुनिया के अंदर इरहाबी नहीं बल्कि वो अमन और सलामती का पैगंबर बनकर के आया करता है। क्यों? इसलिए कि सिल्म जिससे इस्लाम मुश्तक है, जिससे मुसलमान बना हुआ है, उसके मानों में एक माना क्या है? अमन है और सलामती है। और दुनिया की तारीख शाहिद है कि जिस खित्ते पर मुसलमानों ने हुकूमत की है वहां अमन और सलामती का दौर दौरा रहा है। उसकी सबसे वाज़ह मिसाल आप इस दुनिया के अंदर उसका अंदाजा आप आसानी से कर सकते हैं। इसी तरीके से इस्लाम के मानों में एक माना यह है कि तस्लीमों और इताअत के, यानी मुसलमान इस दुनिया में अमन और सलामती का पैगंबर बनकर के आता है और वो इस दुनिया में जो रहता है अपनी मर्जी से कुछ नहीं करता बल्कि अल्लाह तबारक व तआला के बताए हुए फरमान और कानून के पाबंद और वो ताबे हुआ करता है। इसी चीज को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी इस हदीस के अंदर वादह कर दिया है, जिसको हजरत मुआविया इब्ने हयदा रज़ियल्लाहु तआला बयान फरमाते हैं। वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और उन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लम सवाल किया कि इस्लाम क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल इस्लाम अन तुस्लिम कल्बका लिल्लाह। इस्लाम यह है कि तू अपना दिल अल्लाह तबारक व तआला के हवाले कर दे। तेरी मर्जी अब तेरी मर्जी अपनी नहीं रहेगी, तेरा सोचना अपना सोचना नहीं रहेगा, तेरा गौर करना अपना गौर करना नहीं रहेगा, बल्कि ये सारा का सारा क्या होगा? अल्लाह तबारक व तआला की मर्जी और उसके बताए हुए कानून के मुताबिक होगा। وَأَنْتُ وَلِّيَ وَجْهَكَ إِلَى اللَّهِ, और यह है कि अपना रुख अल्लाह तबारक व तआला की तरफ कर ले, नमाज पढ़े और जकात दे। यह है इस्लाम का माना। और इस्लाम का और वाज़े मफ़हूम जो चाहते हैं तो वह हज़रत जिब्रील सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हदीस के अंदर है जो बुखारी और मुस्लिम में और दीगर कुतुब हदीस में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हज़रत उमर इब्ने खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हदीस से मरवी है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ईमान इस्लाम क्या है? शहादतैन का इकरार करना, नमाज पढ़ना, रोजा रखना, हज करना और ज़कात देना। ये पांच अरकान अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम के बयान फरमाए। यानी उसके अंदर यह भी चीज दाखिल है कि जब इंसान अल्लाह तबारक व ताला की उलूहियत और उसकी रुबूबियत का इकरार कर लेता है, अल्लाह तबारक व ताला को अपना रब और अपना मालिक मान लेता है, रदीतु बिल्लाहि रब्बा व बिल इस्लामी दीना व बि मुहम्मदिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इकरार कर लेता है, तो इसका मतलब यह है कि अब वो इस दुनिया के अंदर जो निजाम और जो कानून जिस तरीके पर चलेगा वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके ही के मुताबिक होगा और अल्लाह तबारक व ताला के नाज़िल किए हुए फरमान के मुताबिक होगा। इसीलिए आप देखेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला ने सारी बशरियत के ऊपर, चूंकि इस्लाम अमन और सलामती का पैगाम है, इस्लाम के अंदर इत्तेबा और इनकियाद पाया जाता है, इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने इस दुनिया के रहने वाले हर शख्स के ऊपर, खा जिन है या इंस है, अल्लाह तबारक व तआला ने वाजिब कर दिया है कि वो दीन इस्लाम को कबूल करे। कोई भी शख्स दीन इस्लाम से खारिज, किसी को खारिज होने की इजाजत नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है कि या अय्युहल्लदीन आमनु उदखुलु फिस्सिल्मि काफा, ऐ लोगो जो ईमान ले आए हो इस्लाम के अंदर कामिल तौर पर मुकम्मल तौर पर दाखिल हो जाओ। तुम माशियात के मामले में भी इस्लाम के पाबंद रहो, इबादात के मामले में भी इस्लाम के पाबंद रहो, अपने माशरे के मामले में भी इस्लाम के पाबंद रहो, इक्तिसाद के मामले में भी इस्लाम के पाबंद रहो, खाह पर्सनल लॉ का मामला हो या सिविल कोड का मामला हो, हर मामले में मुसलमान किसका पाबंद रहा करता है? इस्लाम का पाबंद रहा करता है। या अय्युहल्लदीन आमनु उदखुलु फिस्सिल्मि काफा। इसी तरीके से इसी चीज को और वाज़ह करते हुए अल्लाह के रसूल अल्लाह तबारक व तआला ने क्या इरशाद फरमाया कि वमन यब्तगी गैरल इस्लामी दीनन फलन युक़बला मिन्हु, जो शख्स इस्लाम के अलावा कोई दूसरा मजहब इख्तियार करता है उससे वो मजहब कतअन दिल क़यामत में कबूल नहीं किया जाएगा और ना ही सही तौर पर उसे इस दुनिया में जीने का हक है। इसी चीज को वादे करते हुए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी एक हदीस के अंदर जो मुसनद अहमद के अंदर मौजूद है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब दिन क़यामत होगा जिसे हम लोग आखिरत का दिन कहा करते हैं, यानी उस दिन के बाद अब कोई दूसरा दिन
नहीं है। उसके बाद या तो जन्नत की अबदी नेमतें हैं या फिर जहन्नम के अदबी अबदी अदाब हैं। उसके अंदर उस दिन अल्लाह तबारक व ताला जब अपने इंसाफ की कुर्सी पर बैठेगा तो अल्लाह तबारक व ताला के सामने नमाज हाजिर होगी और कहेगी ए अल्लाह तबारक व ताला मैं नमाज हूँ। अल्लाह ताला फरमाएगा तू अच्छी चीज है बैठ जाओ। रोजा आएगा और कहेगा ए अल्लाह तबारक व ताला मैं रोजा हूँ। अल्लाह ताला फरमाएगा कि हाँ तू अच्छी चीज है और बैठ जाओ। इस तरीके दीगर आमाल आएंगे और हर अमल यही कहेगा ए अल्लाह तबारक व ताला मैं ये चीज हूँ। अल्लाह ताला फरमाएगा कि तुम इत्मीनान से बैठ जाओ। इतने में इस्लाम सरापा अल्लाह ताला के सामने हाजिर होगा और अल्लाह ताला इस चीज पर कादिर है कि नमाज को, रोजे को, हज को, जकात को, इस्लाम को, झूठ को, सच्चाई को, हर चीज को एक शक्ल दे सकता है जो अल्लाह ताला के सामने हाजिर होकर के गुफ्तगू करे। तो जब इस्लाम हाजिर होगा और अल्लाह ताला से इरशाद अर्ज करेगा या अल्लाह तबारक व ताला अंतस्सलाम तू सलाम है और मैं इस्लाम हूं, उस वक्त अल्लाह तबारक व ताला इरशाद फरमाएगा कि हाँ आज तुही को बुनियाद बना करके मैं लोगों को कुछ अता करूंगा और तुझी को बुनियाद बना करके मैं लोगों को गिरफ्तार लोगों की पकड़ करूंगा। तो इससे मालूम यह हुआ कि दुनिया के तमाम लोगों के लिए जो कामयाबी के ख्वाहिशमंद हों खा दुनियावी एतबार से या आखरत के एतबार से उनके लिए जरूरी है कि वो मजहब इस्लाम को कबूल करें। अब असल नुक्ते के ऊपर आते हैं कि आया ये देखें कि इस्लाम ये जो है इसके महासिन और इसकी खूबियां क्या हैं। देखिए इस सिलसिले में मैं आज बड़े इख्तसार के साथ काम लेता हूं। अव्वलन तो देखिए इस्लाम जो इस दुनिया के अंदर आया है इस्लाम की सबसे बड़ी खूबी यह है कि इस्लाम बहुत ही आसान मजहब है। इस्लाम एक आसान मजहब है जिसके ऊपर हर शख्स अमल कर सकता है खाह वो दुनिया के जिस गोशे के रहने वाला भी इंसान हो। इसके अलावा कोई दूसरा ऐसा मजहब नहीं है कि उसकी तालीमात पर मुकम्मल तौर पर दुनिया के हर गोशे में अमल कर सके। इसीलिए अल्लाह तबारक व ताला ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले हर नबी को खास एक मजहब और एक जमात और एक मुल्क के लिए भेजा था जबकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारी दुनिया के लिए और क़यामत तक आने वाले मुसलमानों के लिए अल्लाह नबी और रसूल बना करके भेजा है। तो इस्लाम की एक बहुत बड़ी खूबी यह है कि इस्लाम एक आसान मजहब है जैसा कि अल्लाह तबारक व ताला इरशाद फरमाता है वमा जअला अलैकुम बिद्दीन मिन हरज। अल्लाह तबारक व ताला दीन के अंदर कोई मुश्किल नहीं रखी। खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अद्दीन युसरुन दीन आसान है। दूसरी खूबी इस्लाम की यह है कि इस्लाम एक ऐसा मजहब है जो हर उस चीज को लोगों को बताने और अता करने के लिए आया है जिसके अंदर उसका फायदा पाया जाता है और हर उस चीज से लोगों को रोकने के लिए और मना करने के लिए हराम करने के लिए इस्लाम आया है जिसके अंदर लोगों का नुकसान है। यह ऐसा उसूल और कायदा है कि जिसके ऊपर इस्लाम की तमाम बातों को वाजिब है तो फर्द हैं तो सुन्नत हैं तो नफल हैं तो मुस्तहबात में से हैं तो जितनी चीजें हैं ये एक ऐसा मेयार है कि उसके ऊपर कयास किया जा सकता है कि इस्लाम के अंदर वही चीज जायज है वही चीज वाजिब है वही चीज मुस्तहब है जो इंसान के फायदे और उसके मुस्तफीद होने के लिए है और हर वो चीज को शरीयत ने मना करार दिया है खा हुरमत के तौर पर हो कराहत के तौर पर हो नाजायज के तौर पर हो जिसके अंदर इंसान का किसी भी नाहिये से नुकसान और जरर उसके अंदर पाया जाता है। यह एक ऐसा वसूल है इस्लाम ने दिया है दुनिया को एक ऐसा वसूल कि इसके ऊपर चल करके खा वो चीज आज से 100 साल के बाद पैदा हो या अल्लाह के रसूल सल्लम की वफात के 1000 साल बाद पैदा हो इस वसूल के ऊपर रख करके उन तमाम बातों को कयास किया सकता है क्या वो चीज मुफीद है या वो चीज मुदिर है। हम इसको दूसरे पैराए में लेते हैं कि देखिए इस्लाम जिन उसूल को लेकर के आया है इस्लाम इंसान के मजहब के तमाम गोशों को घेरे इंसान के जिंदगी के तमाम गोशों को घेरे हुए है खा उसका ताल्लुक अकीदे से हो या उसका ताल्लुक इबादात से हो उसका ताल्लुक इक्तिसादियात से हो या उसका ताल्लुक तरीके माशरत से हो। इसीलिए हम कहते हैं कि इस्लाम एक आलमी मजहब है। इस्लाम के अंदर हर इंसान के जीने का सामान मौजूद है और इस्लाम हर इंसान के लिए आसान है। क्यों? इसलिए कि इंसान के अंदर इबादत
का भी जिक्र है, इस्लाम के अंदर माशियात का भी हल मौजूद है, इंसान के अंदर तरीके माशरत का भी हल मौजूद है, और इंसान के अंदर इस्लाम के अंदर अकायद का भी हल मौजूद है। मुख्तसर तौर पर हम ये चलते हैं कि मिसाल के तौर पर ये देखिए, इस्लाम की असल बुनियाद किसके ऊपर रखी गई है? अकायद के ऊपर, वो असल चीज है जिसका ताल्लुक इंसान के दिल से हुआ करता है, और जब तक इंसान का दिल मुसलमान नहीं होता, उसके हाथ और पांव जितने भी तौर पर इस्लाम मुसलमान हो जाए, अल्लाह ताला के नजदीक वो चीज काबिले कबूल नहीं है। और यही चीज अकीदे से ताल्लुक रखती है, और इस्लाम के अकीदे के अंदर एक खूबी ऐसी पाई जाती है जो किसी भी दुनिया के अकीदे में नहीं पाई जाती। वो खूबी यह है कि इस्लाम का अकीदा जो है वो ख्वाबों के ऊपर मुनहसिर नहीं है, वो लोगों के तजारिब के ऊपर मबनी नहीं है, ना लोगों के बताए हुए तरीके के ऊपर बनाया गया है, बल्कि इस्लाम के अकीदे की सबसे बड़ी खूबी यह है कि इस्लाम का अकीदा किससे लिया गया है? अल्लाह तबारक व तआला के बताए हुए तरीके और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई सुन्नतों से लिया गया है। इसलिए ये चीज हर इंसान को, एक मुसलमान जो इस्लाम का दावा करता है, वो जिन चीजों पर अकीदा रखता है, उसे इस बात पर गौर करना चाहिए कि एक चीज जिसका हम अकीदा रख रहे हैं, वो जिस नाहिये से भी हो, वो ये गौर करे क्या है उसका ये अकीदा कुरान और हदीस से साबित है या उससे हटा हुआ है। अल्लाह के रसूल का इरशाद है, मन अहदथ फी अमरिना हाजा मा लैसा मिन्हु फहुवा रद्द, जो हमारे इस दीन के अंदर कोई ऐसी चीज ईजाद करता है जिस पर हमारा अम्र नहीं है, जिस पर हमारा हुक्म नहीं है, जो हमारे तरीके के खिलाफ है, तो वो चीज मर्दूद होगी, खा अकीदे से मुताल्लिक हो या इबादात से मुताल्लिक हो या किसी भी किस्म के अमाल से मुताल्लिक हो। अल्लाह तबारक व तआला ने एक ऐसा उसूल दिया है मुसलमानों को कि वो अपने अकीदे की बुनियाद किस चीज पर रखें, कुरान और हदीस के ऊपर रखें। इसके बरखिलाफ देख लीजिए दूसरी कौमों के जो अकायद पाए जाते हैं, कुछ बुजुर्गों के अकवाल के ऊपर है, कुछ ख्वाब के ऊपर है, कुछ लोगों के मनगढ़ंत करामात के ऊपर है, जबकि इस्लाम के अकीदे सारे के सारे किससे माखूज हैं? कुरान और हदीस से। मिसाल के तौर पर हम ये कहते हैं कि बंदे को इस बात पर ईमान ले आना जरूरी है कि अल्लाह तबारक व ताला हर एक का खालिक है। उसकी दलील क्या है? उसकी दलील सिर्फ अक्ल से नहीं पेश की जाती, अक्ल से पेश की जाएगी, लेकिन सबसे पहले जरूरी है कि उसकी दलील कुरान और हदीस से पेश की जाए कि अल्लाह खालिक कुल्ली शय, अल्लाह हर चीज का पैदा करने वाला है। इसी के ऊपर जितने अकायद हैं मुसलमानों के, उसके ऊपर कयास कर लिया जाए कि जो भी अकीदा इस्लाम का पाया जा रहा है वो कुरान और हदीस से माखूज है, ना तो उसके अंदर किसी बुजुर्ग के मलफूजात का तज़किरा मिलता है, ना ही किसी पीर की करामात का है, और ना ही किसी बाबा के उसके अंदर ढकोसलों और बयानात का है। वो सारी की सारी चीजें जो माखूज है किससे माखूज है? कुरान और हदीस से है। इसके अलावा कोई भी मजहब है, हुसन अहले सुन्नत वल जमात से हट करके जितने भी हैं, उनके अंदर यह चीज आप कतई नहीं पाएंगे। दूसरी चीज इस्लामी अकीदे की खूबी यह है, और जो बड़े नुक्ते की बात है, वो यह है कि इस्लामी अकीदा जो है वो इफरात और तफरीद से पाक है, ना तो उसके अंदर नसारा के तरीके से यह गुलू पाया जा रहा है कि हज़रत ईसा इबन मरियम अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा करार दे दिया है, और एक खुदा को छोड़ करके, एक खालिक को छोड़ करके दो खालिक उन्होंने बना लिया, और ना यहूद की तरीके से इतना इफ़रात पाया जा रहा है कि अल्लाह तबारक व तआला के नबियों को भी नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक उन्होंने चोर, जानी और इस किस्म का करार दिया है। इस्लाम का अकीदा जो है वो बिल्कुल इफ़रात और तफरीद से पाक है, वो उसी मेयार पर एक नबी को रखता है जिस मेयार पर अल्लाह तबारक व तआला ने उसे उतारा है, यानी एक नबी मिसाल के तौर पर जो होता है वो अल्लाह तबारक व तआला का पैगंबर हुआ करता है, अल्लाह तबारक तआला से बनी इंसान का हादी हुआ करता है, और उसी के ऊपर सारे लोग सारे चलते हैं, ना उसे खुदा माना जाए, ना उसे आलमुल गैब तस्लीम किया जाए, ना उसके अंदर कोई ऐसी सिफत मानी जाए जो अल्लाह तबारक व तआला के साथ खास है। उसके बाद इबादात का मामला आता है, अकायद के बाद, अकायद के सिलसिले में, इबादात के सिलसिले में यह चीज हमें देखनी चाहिए कि अव्वलन तो बनी इंसान और जिन्न की पैदाइश का असल मकसद क्या है, इंसानों को और जिन्नों को अल्लाह ताला ने क्यों पैदा फरमाया है अपनी इबादत के लिए? वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून। लेकिन एक चीज और गौर करने की है, असल तो चाहिए कि इंसान की और जिन्न की सारी जिंदगी इबादत हो, उसका सोना इबादत हो, उसका उठना इबादत हो, उसका बोलना इबादत हो, उसका चलना इबादत हो, हत्ता कि अगर वो अपनी शहवत को भी खत्म करता है तो वह भी इबादत की नीयत से
की जानी चाहिए, और जब यह नियत पाई जाएगी तो अल्लाह तबारक व तआला उसके सोने और जागने हर चीज पर उसे अजर अता फरमाएगा, उसे सवाब देगा। लेकिन यह एक ऐसी चीज थी जो एक बड़ा मुश्किल मसला है और हर इंसान को इस मेयार पर परखा नहीं जा सकता। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला ने इबादत के कुछ खास तरीके मुतय्यन फरमाए हैं, और उन तरीकों के अंदर दो तरीके से खूबी पाई जाती है। एक खूबी तो कमियत के लिहाज से है और खूबी कैफियत के लिहाज से है। यानी कमियत के लिहाज से क्या मतलब, यानी तादाद और आदत के लिहाज से खूबी है, और कैफियत के लिहाज से क्या मतलब, उनके अदा करने के जो तरीके हैं उनके अंदर इंसानों के फायदे और इंसानों की मसलहत पोशीदा है। यह चीज हमेशा अपने ध्यान में रखना चाहिए। मिसाल के तौर पर नमाज का हमें और आपको हुक्म दिया गया है, अल्लाह तआला नमाज का हुक्म दिया है, और यह नमाज कितने वक्त की है, 5 वक्त की है। इंसान गौर करे तो सिर्फ 1 वक्त की नमाज नहीं, 2 वक्त की नहीं, बल्कि 24 घंटे में उसे 5 वक्त की नमाज का हुक्म दिया गया है, जो इंसान बड़ी आसानी से उसे अदा कर सकता है, उसके ऊपर अमल कर सकता है। इल्ला ये कि जिसका दिल बीमार हो, जिसके दिल के अंदर खोट हो, और जिसके दिल के अंदर इस्लाम की जलवा कोई और चीज पड़ रहा हो ईमान के अलावा, तो उसकी बात नहीं कही जा सकती। अलबत्ता अमूमी तौर पर ना तो इस्लाम के अंदर यह है कि तमाम कारोबार को छोड़ करके इंसान मस्जिद के एक गोशे में अल्लाह अल्लाह करते बैठा रह जाए, ना इस तरीके से किसी मैदान में निकल करके एक दमड़ी एक एक चमड़े का लिबास पहन करके या एक टाट का लिबास पहन करके कहीं बाहर निकल जाए और अल्लाह अल्लाह करता रहे, यह चीज नहीं है। बल्कि वला तंसा नसीबक मिन दुनिया, दुनिया के अंदर अल्लाह ने तुम्हारा हिस्सा रखा है, उसको नहीं भूलना चाहिए। इसी के साथ साथ इंसान बड़ी आसानी से 5 वक्त की नमाज के ऊपर अमल कर सकता है। अलबत्ता कैफियत के लिहाज से नमाज के जो फवायद है, खुसूसन इस वक्त जबकि इल्म इतना तरक्की कर गया है, इस नाहिये से अगर गौर करें तो इंसान को अल्लाह तबारक व तआला ने नमाज में जिन जिन चीजों का हुक्म दिया है, उलमा ने उनके एक अजीबो गरीब फवायद जिक्र किए हैं। मैं उन तमाम तरफ आपको नहीं ले जा रहा था, उसकी एक मिसाल देता हूं। मिसाल के तौर पर अल्लाह तबारक व तआला ने हमें और आपको रुकू और सजदे का हुक्म दिया है, रुकू और सजदे का नमाज में हुक्म दिया है। एक मिस्री औरत सिर्फ 8 रकात तरावी के ऊपर एक शख्स का तजर्बा करती है कि उसके जिस्म के अंदर कहीं पर दर्द था, और जब रमजान के महीने में यह कहा कि सिर्फ औरत 8 रकात तरावी पढ़ा करे, और जब 30 दिन गुजर गए उसका टेस्ट किया तो उसकी बीमारी तकरीबन आधे से ज्यादा दूर हो चुकी थी, आधे से ज्यादा उसकी बीमारी दूर हो चुकी थी। आज दुनिया के सबसे तरक्की याफ्ता मुल्क के अंदर बाद ऐसे वर्जिश के तरीके इजाद कराए गए हैं जो नमाज के तकरीबन मुकम्मल तौर पर मुआफिक हैं, यानी उसमें रुकू की भी हैसियत पाई जाती है, उसमें सजदा का है, और उसमें क्याम और बैठने के सारी की सारी कैफियत पाई जा रही है। यह इस बात की दलील है कि अल्लाह तबारक व तआला ने नमाज के अंदर कैफियत के लिहाज से भी खूबियां रखी हैं। नमाज का एक दूसरा रुकन रोजा है, जिसके फायदे बड़े वाज़े तौर पर लोगों के सामने आ गए हैं। हत्ता कि अमेरिका के एक डॉक्टर ने एक डिस्पेंसरी कायम की है जिसके अंदर वो सिर्फ रोजे से इलाज किया करता था, बस दुनिया के जितने अमराज हैं वो सिर्फ उनका इलाज रोजे से किया। सिर्फ 10 मिनट का रह गया है, सिर्फ एक मिसाल देता हूं कि रोजा कमियत के लिहाज से तो इंसान के हर एतबार से मुफीद है, इसलिए कि साल में इंसान सिर्फ कितना रोजा रखता है, 1 महीने का। 12 महीने के मुकाबले में 1 महीने कोई अहमियत नहीं होती, जहां तक वाजिब का ताल्लुक है, जहां तक वाजिब का ताल्लुक है। और आप लोग यह भी जानते हैं कि मुस्तकिल रोजा रखने से अल्लाह के रसूल ने माफी फरमाया है कि कोई आदमी सिर्फ रोजा ही रखता चला जाए और कभी इफ्तार भी ना करे, कभी इफ्तार ना करे, बल्कि बड़ी मुश्किल से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी को यहां तक इजाजत दी है कि 1 दिन रोजा रखे और 1 दिन इफ्तार करे, वो भी बड़ी मुश्किल से आपने इजाजत दी है। तो रोजे के जो सेहत कमियत के लिहाज से रोजा यकीनन एक बड़ी खूबी रखता है अपने अंदर, लेकिन कैफियत के लिहाज से यानी रोजे के अंदर जो फवायद है उससे मुतालिक एक सबसे तरक्की याफ्ता मुल्क के तजुर्बे की बात मैं आपके सामने रखता हूं। अभी चंद साल पहले, मुश्किल से 1.5 साल पहले, हमारे पास आए पाकिस्तान के मशहूर दिल के डॉक्टर राशिद रंधावा। उन्होंने मुझसे जाती तौर पर बयान किया कि अभी मैं पिछले साल जब अमेरिका गया तो वहां पर एक डॉक्टर आकर के एक लेक्चर देता है। वो लेक्चर ये देता है कि इंसान जब कम से कम 10 घंटे भूखा रहता है,
कम से कम 10 घंटे भूखा रहता है, तो उसकी हड्डियों से एक ऐसा मादा खारिज होता है जो उसकी हड्डियों को मजबूत करता है। डॉक्टर क्या बयान कर रहा था लेक्चर में कि अगर इंसान कम से कम 24 घंटे में 10 घंटे भूखा रहे और कोई चीज खाए ना, न खाए पिए, तो उसके हड्डियों से एक ऐसा मादा खारिज होता है जो उसकी हड्डियों को मजबूत करता है। वो अपना ये लेक्चर देकर के चला गया, और जब बाद में खाने लंच का वक्त आया, हमने खुसूसी तौर पर मैं उसके पास गया और उससे जाकर के पूछता हूं कि आपने ये जो तहकीक पेश की है क्या हमारे मजहब में उसकी मिसाल मौजूद नहीं है। वो कहता हां तुम रोजे की बात कर रहे हो, रोजे की, हाँ रोजे क्या बहुत बड़ा एक फलसफा ये है, इसीलिए आप देख लें कोई भी इंसान किसी भी मौसम में 11 घंटे से कम का रोजा नहीं रखता है। छोटा दिन है तो, बड़ा दिन है तो, कम से कम रोजा रखता है 11 घंटे का रोजा जरूर वो रखता है। तो अर्ज करने का मकसद कि रोजे के अंदर भी अल्लाह ताला ने इस किस्म की अनगिनत खूबियां रखी हैं और अनगिनत फायदे इंसान के कैफियत के लिहाज से भी रखते हैं। इक्तिसाद का जहां तक मामला है, इस्लाम ने जो इक्तिसाद पेश किया है, ना तो इक्तिसाद शुरियत का इक्तिसाद है और ना ही वो इक्तिसाद सरमायादारी का इक्तिसाद है, और दुनिया इस बात का अपनी आंखों से मुशाहिदा कर चुकी है कि दुनिया के इक्तिसाद के चलाने में ना तो कम्युनिज्म कामयाब रहा है और ना ही दुनिया के इक्तिसाद के कमाए में सरमायादारी कामयाब रही है। आज दुनिया के अंदर हुर्रियत का नाम बुलंद करने वाला सबसे बड़ा मुल्क, जो सरमायादारी का सबसे बड़ा बाबा माना जाता है, उसकी खुद रिपोर्ट है कि उसके यहां कम से कम हर 17 मिनट के अंदर एक बैंक जरूर लूटा जाता है। 17 मिनट के अंदर एक बैंक लूटा जा रहा है। यह इसका मतलब यह है कि उसका इक्तिसाद बिल्कुल, निजाम इक्तिसादी बिल्कुल बेकार है। उसके बरखिलाफ आप आकर के देख लीजिए किसी इस्लामी मालिक के अंदर जहां किसी भी हैसियत से इस्लाम का निफाज हो, इस चीज में ना तो चोरी होगी, ना तो डाके डाले जाएंगे, ना तो लोगों के माल को हड़प किया जाएगा। तो अर्ज करने का मकसद इस्लाम का इक्तिसादी निजाम जो है वो बड़ी खूबियां अपने अंदर लिए हुए है, ना तो सरमायादारी की बुराइयां उसके अंदर पाई जाती हैं और ना ही उसके अंदर शुरियत की खवातें पाई जा रही हैं। इसीलिए इस्लाम ने ना तो सरमायादारी को कबूल किया है और ना तो शुरियत की इजाजत दी है। इसी तरीके से इज्तिमा के लिहाज से, तरीके माशरत के लिहाज से इस्लाम का तरीका भी दूसरे मजहब के तरीकों से बड़ा मुख्तलिफ और बड़ी खूबियों के ऊपर मबनी है। मैं उस तफसील की तरफ ना जाकर के सिर्फ एक मिसाल देता हूं। आज मेरी उम्र तकरीबन 47-48 साल की हो रही है और मुझे याद है कि जब से हमने होश संभाला है, औरतों की आजादी का मसला, औरतों के पर्दे का मसला आम तौर पर खाह दीनी किताबें लिखने वाले हों या दुनियावी किताबें लिखने वाले हों उनके सामने जरूर है। बल्कि वो लोग जहां पर एक साल के अंदर 1 मिलियन औरतें नाजायज तौर पर हमला हुआ करती हैं, ये उनकी रिपोर्ट है, मेरी रिपोर्ट नहीं है। 1 साल में 1 मिलियन यानी 10 लाख औरतें नाजायज तौर पर हमला हुआ करती हैं। वो जो औरतों की आजादी का नाम बुलंद कर रहे हैं, जरा वो अपने गरीबान में मुंह डाल करके सोचें। 1 साल के रिपोर्ट के मुताबिक वहां 19,000 औरतों की इस्मत दरी की गई, जिनमें से 20% औरतें ऐसी थी जिनकी इस्मत दरी उनके बाप और उनके रिश्तेदारों ने की है। ये उन लोगों का निजाम है जो औरत को हुर्रियत का नाम दिया करते हैं। बरखिलाफ इसके इस्लाम के अंदर और इस्लामी माशरे में आप इस किस्म की बातें नहीं पाएंगे। मुझे याद आया सऊदीया के एक डॉक्टर अब्दुल्ला खातिर, जब ब्रिटानिया में थे, उन्होंने मुजल्ला अल बयान के अंदर एक सिलसिलेवार किस्त निकाली थी, मुशाहिदाती फी ब्रिटानिया, मुशाहिदाती फी ब्रिटानिया। वो अपना एक वाकया नकल करते हैं जो बाईस इबरत है और इसी के ऊपर, एक इसी मिसाल के ऊपर मैं अपनी बात को खत्म कर रहा हूं। वो बयान करते हैं जिस घर के अंदर मैं रहा करता था, हमारे मैं ऊपर रहा करता था और नीचे की मंजिल में एक बूढ़ी औरत रहा करती थी, एक बूढ़ी औरत रहा करती थी जो अपने तौर पर अपना सामान खरीदती थी, खुद ही सामान धो करके लाती भी थी, अपने आप पकाती भी थी और अपने आप घर के अंदर रहा करती थी। एक दिन का मामला यह है कि मैं घर में दाखिल हो रहा था तो क्या देखता हूं कि एक बूढ़ी औरत कुछ वजनी सामान लेकर के जा रही है, तो इंसानी जज्बे से हमने उसका सामान उठाया और उसके घर के अंदर पहुंचा दिया। वो इस पर बड़ी मुतासिर हुई,
बड़ी खुश हुई, हत्ता कि ऐसा महसूस हुआ कि हमने उसके लिए कोई ऐसा काम कर दिया है कि आज तक उसके साथ इतनी बड़ी मेहरबानी किसी ने नहीं की होगी, इतनी बड़ी मेहरबानी उसके साथ किसी ने नहीं की होगी। कहा दूसरे ही दिन वो मेरे घर में हलवा मिठाई की एक थाली, मिठाई की एक प्लेट लेकर के आती है और शुक्रिया का एक लेटर भी हमें देकर के जाती है कि आपने बड़ी मेहरबानी की। उसी दिन से उस औरत का हमारे घर के अंदर आना जाना शुरू हो गया और हमारी बीवी से अर्ज करने लगी कि हाँ तुम लोगों का मामला क्या है, तुम्हारे यहाँ औरतों की सूरत हाल क्या है। हमारे यहाँ तो यह पेश किया जाता है कि हाँ औरतें वहां पर मजलूम हैं, बल्कि किसी बदबख्त ने यहां तक कहा था कि यूरोप उस वक्त तक अमन और चैन से नहीं रह सकता जब तक कि खाने औरतों के चेहरे पर, औरतों के जिस्म के ऊपर जो काला कपड़ा है उसे उठाकर खाने काबा के ऊपर न रख दिया जाए। यहां तक बदबख्तों ने कहा, लेकिन वहां की रहने वाली औरतों जिनके वो जो जुल्म की चक्की के अंदर पिस रही हैं, वो क्या कहती हैं। आखिर में जब उस औरत ने कहा कि मेरे बेटे भी हैं, मेरी बेटियां भी हैं, मेरे पोते पोतियां भी हैं, लेकिन साल गुजर जाता है कभी मैं उनको देखती नहीं हूं, जबकि तुम्हारे यहां ऐसा रहता है कि तुम्हारे यहां औरत तो एक मलिका है, यानी पोते भी उसकी खिदमत करते हैं बल्कि उसकी खिदमत करने में शर्फ महसूस करते हैं, बेटे भी उसकी खिदमत करते हैं बल्कि एक सवाब का काम समझते हैं। और आखिर में कहती है, काश के अगर मेरी उम्र के अंदर बका होती और मैं इस लायक होती कि दोबारा शादी करती कर लेती तो मैं यहां से निकल करके किसी मशरकी इलाके में जाकर के वहां अपनी शादी की होती। ये है औरतों के तरीके या मुआशरत से मुतालिक कहने का मतलब। इस्लाम के अंदर ना तो इस किस्म के जुल्म है औरतों पर जिस तरीके से हिंदुओं या जमाने जाहिलियत में लोग औरतों के ऊपर जुल्म किया करते थे, और ना इतनी आजादी है जितनी आजादी आज यूरोप ने औरतों को दे दी है, बल्कि इस्लाम ने एक मुतवसत और एक बीच की लाइन लेकर के चली है कि औरत की इज्जत भी बाकी रहे और करामत भी बाकी रहे और वो अपनी जिंदगी का मजा भी ले सके, अल्लाह ताला जिसलिए उसे पैदा किया है वो अपना हक भी अदा कर सके। तो मुख्तसर तौर पर अर्ज करने का मकसद यह है कि हमारा मजहब इस्लाम बड़ी खूबियों का हामिल है और उसकी सबसे बड़ी खूबी यह है कि वो एक मुतवस्सित निजाम पेश करता है, एक दरमियानी राह पेश करता है, ना जिसके अंदर इफरात है ना तफरीत है, ना नसारा जैसा गुलू है ना यहूदियों जैसी उसके अंदर जफा पाई जा रही है, बल्कि एक मुतवस्ताना निजाम है। ये मुख्तसर तौर पर इस्लाम से मुतालिक आपके सामने चंद बातें रखी गई। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी बातों को आपके दिलों में उतारे और हमें और आपको उसके ऊपर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। सुभानकल्लाहुम्मा बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुक व अतूबु इलैक।